ग्रेटर नोएडा से आप यहाँ आ रहे हैं, वहाँ से कितना 30-40 किलोमीटर पड़ता होगा लगभग? जी हाँ, 30-40 पड़ता है सर। और आप अपनी फैमिली में से, आपकी फैमिली से, आपके नोन में से कितने लोग आगे ट्रीटमेंट ले चुके हैं अब तक? 3-4 तो ले चुके होंगे। जी हाँ, 2 या 3 आए हैं। हाँ, दो एक तो तीसरे मुझे तो आप ही हो गए। नहीं, एक बेटा भी था उनका, जो अच्छा। पुष्पा देवी है, उनका बेटा भी था सर। उसकी नी में दिक्कत थी। अच्छा। उनको वो कह रहा था कि नानी, मतलब वो रिलेशन में मैं नानी लगती हूँ। अच्छा। कि अब मेरे को मतलब रिलीव है। ठीक है। और जो पुष्पा दो आई हो थी, गए, हाँ। और वो मेरी जेठानी भाभी, अच्छा। ये आई थी। 2 वे लेडी आई थी, 3 हो गए सर, तीन। और चौथी में। हस्बैंड भी तो है? हाँ, हस्बैंड 5वें। इन्हीं के फैमिली के 5 से 6 लोग ऐसे हैं जो कि ट्रीटमेंट के लिए आए थे। सब लोग ठीक होके गए थे, जी। सेटिस्फाइड थे सब लोग? जी जी जी, ठीक। तभी मैं आई हूँ सर। तभी आप आए। थैंक यू। हमारे साथ उमा मैडम है। मैडम का एज जो है वो 42 ईयर है, और इनको जानते हैं कहाँ पे और क्या क्या प्रॉब्लम इनको हो रहा है। मैडम, आपको क्या क्या पेन है वेरी फर्स्ट डे से? सर मुझे सर्वाइकल है और मसल पेन है, जॉइंट पेन है, और नी में मतलब एडी में भी दर्द था मेरे। जी सर। तो आपको सीधे पैर की एडी में दर्द है? जी। दोनों घुटनों में दर्द था? जी सर। ये शोल्डर में जो आ रहा था पेन आपको यहाँ से लेके और पूरा आगे तक फिंगर जी तक जी आ रहा था? जी सर, यहाँ तो से। आपको एक गर्दन में भी दर्द था? जी सर। और ये अपर बैक भी अपर सर। बैक थोरेसिक लीजन पे, जो इनका अपर बैक है, थोरेसिक लीजन है, उस जगह भी इनको पेन था? जी। और लोअर बैक में भी पेन था? जी सर, जी सर। तो ये आपको कितने दिन से हो रहा था? सर ये 10 साल के आसपास हो गया सर। लगभग 10 साल से आपको जी ये जी, पेन 10 साल से तो मेरे को बहुत महसूस हो रहा है। जी, उससे पहले से हो सकता है सर। जी, उस टाइम तो- महसूस नहीं देता था। जी। जी। आप ये बताइए कि इसके लिए आपने और भी कुछ ट्रीटमेंट लिए होंगे काफ़ी सारे? जी, थेरेपी ली है सर मैंने, फिजियोथेरेपी ली है सर। फिजियोथेरेपी ली है, जी। और कोई ट्रीटमेंट लिया है इसके अलावा? मेडिसिन वगैरह? मेडिसिन खाई है सर। मतलब इतने सालों से आपने मेडिसिन खाई है? जी, मेडिसिन और खाई है, treatment थेरेपी के लिए? भी मैं लेती रहती हूँ सर। अच्छा, अच्छा, जी अच्छा। जी, तो उसमें उतना ही आराम लगता है उस थेरेपी में, फिजियोथेरेपी में, कि आप कराओ तो ठीक है, और आप छोड़ दो 2 दिन बाद, फिर आप ऐसे ही हो जाते हो। ओके। जी सर। तो अभी जैसे आपको ये कमर में भी दर्द था और ये जी। आपको नेक में भी दर्द था, तो क्या आपको चक्कर या वॉमिटिंग वगैरह भी फील होते थे? सर पहले होते थे, शुरू में जब शुरुआत थी हमारे हाँ, इसकी सर्वाइकल हाँ। की, तब मेरे को उल्टी भी आती थी, हाँ। सूखी उल्टी यानी कि पानी वाली। वॉमिटिंग सेंसेशन जी होता जी था? जी जी, और वो तो वॉमिटिंग तो सारा दिन लगता ही रहता था कि वॉमिटिंग होगी, लेकिन होती नहीं थी कभी कभी। ठीक जी। है सर, और तो- अब नहीं है वो। तो आपको इधर ज़्यादा पेन था, या ये अगर मैं बात करूँ ये इधर ज़्यादा पेन है? इधर सर। इधर राइट साइड में ज़्यादा जी था? जी, राइट तो साइड। कभी आपको ऐसे भी हुआ है कि आपको चक्कर आए? हाँ जी सर, चक्कर पहले सब आते थे? चीज़ घूमती रहती थी सर, हम्म। और मैं लेट जाऊँ तो अच्छा लगता था, जैसे ही उठती थी फिर चक्कर शुरू हो जाती थी। और ये जो हाथ में आपको पेन रेडिएट होता था, ये यहाँ से लेके कहाँ तक आता था आगे? सर पूरा ये ऐसे शुरू होके यहाँ से निकलता था, उंगलियों में से। तक पूरा आता जी था? जी, पूरा उंगलियों तक आता था। तो आपको जो पहले आपने जहाँ भी ट्रीटमेंट लिया, वो आपको बताया था डॉक्टर ने कि आपका नर्व का कंप्रेशन है या नर्व का पेन है, उसकी वजह नहीं से सर, आपको- ऐसा कुछ नहीं बताया मेरे को। ऐसा नहीं बस बताया। वैसे ही मतलब हाँ। थेरेपी की, हाँ। और बस ऐसे ही। ठीक है, मैडम का ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। पहले थोड़ा आपका यहाँ भी कुछ डिफरेंस है। ये सीधे पैर की एड़ी में दर्द होता है ना आपको? जी, वैसे सर दोनों ही होता है, लेकिन कभी कभी सीधे में ज़्यादा होता है। दोनों में होता है, लेकिन सीधे पैर में इधर में ज़्यादा होता ज़्यादा है। होता है। ठीक है। ये जो जमीन पर रखती हूँ सर, तो अजीब सा लगता है, मतलब ओके पैर। ओके। ये यहाँ पे जी, यहाँ पे पेन होता है ना? जी जी, और एक आपको ये पेन है। ये पेन है सर। एक बार उल्टे लेटिए मैडम। उल्टे लेट जाएंगे, हाथ सीधे कर लेंगे। ये आपको पेन होगा, ये है ना? पेन है ना? जी सर। जी। ये भी पेन है सर। ये पूरा ये पेन एरिया है आपका। ये यहाँ से आपका वर्टिब्रा जो है वो प्रोमिनेंट है। ये यहाँ से शुरू हो गया ना? जी सर, यहाँ से ये पूरा इनको थोरेसिक पेन है यहाँ से
और ये पूरा पेन है। फिर ये बताएं मैडम, ये लोअर बैक में ये होता है कभी? जी हाँ, ये होता है ना? सर हाँ। और कभी हिप में आया है? हाँ सर, हिप में बढ़ जाता है। इनको हिप में भी ये पेन आता है कभी कभी। गहरा सांस लेंगे एक बार, घुटने मोड़िए, रिलैक्स। वापस सीधे गहरा सांस लीजिए, छोड़िए छोड़िए छोड़िए, परफेक्ट। फिर से गहरा सांस लेंगे, छोड़िए, गहरा सांस लेंगे, छोड़ दीजिए, परफेक्ट। छोड़िए, फिर से लीजिए, छोड़ दो, परफेक्ट। ये हल्का सा अनकंफर्टेबल लगेगा आपको, है ना? ये मैं हाथ ऐसे फंसाऊंगा, छोड़ना नहीं है। गहरा सांस लीजिए, पैर के ऊपर पैर रखिए, गहरा सांस लीजिए, छोड़ दो, परफेक्ट। सेम दूसरी साइड करें, ये वाला रखिए इसके ऊपर, परफेक्ट। ऐसे गहरा सांस लेंगे, फिर से छोड़ दीजिए, परफेक्ट। ये ढीला, बिल्कुल लूज कीजिए, गहरा सांस, छोड़ दें, ठीक है। वापस हो जाइए, फिर से गहरा सांस लेंगे, थोड़ी थोड़ी, ठीक है, छोड़ दो, रिलैक्स। थोड़ा और ऊपर हो जाइए, फिर से कीजिए, गहरा सांस लीजिए, छोड़ो, छोड़ दीजिए, लेट जाइए, गहरा सांस लीजिए, छोड़ो, फिर से उठिए, हल्का सा उठिए, फिर से गहरा सांस लीजिए, छोड़ दो, रिलैक्स। मेरी तरफ करवट लेंगे साइड से, और आगे आइए, ये वाला घुटना मोड़िए, ये वाला सीधे कीजिए, हाथ दिखाइए, ये वाला ग्रिप करेंगे मैडम, गहरा सांस लीजिए, हाँ दूसरी तरफ गर्दन घुमाएंगे, घुटना सीधा करो, ये वाला गहरा सांस लेंगे, छोड़ो, दूसरी तरफ से लेटेंगे मैडम, छोड़ दो, रिलैक्स। ये पेन है ना आपको? इधर में नीचे थोड़ा कम है, नीचे कम है, लेकिन यहाँ पे ये ज़्यादा है। जी ज़्यादा है सर, यहाँ से देखो ऊपर तक ज़्यादा है। ठीक है, गहरा सांस लीजिए, शरीर छोड़िए ढीला, फिर से गहरा सांस, छोड़ो, फिर से गहरा सांस, छोड़ो छोड़ो छोड़ो, सांस छोड़ो, ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, गहरा सांस लीजिए, बच्चों, छोड़ो,
फिर से ये रखना है। रिलैक्स। अब तो आप एक्सरसाइज रेगुलर कर पा रहे हैं? करती तो मैं पहले भी थी सर, पर आपकी अलग है ना, उनकी अलग थी। अच्छा, ये वाला हाथ दिखाएंगे। परमानेंट एक्सरसाइज करती हूँ, नहीं उठ नहीं पाती सर। कमर सीधी कीजिए मैडम, गहरा सांस लीजिए, छोड़ दो, छोड़ो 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 छोड़ो, रिलैक्स। परफेक्ट। ब्लू वाला स्टूल दे देना, रहने दो, छोड़ो। कंधे ढीले छोड़ दो सर। के पीछे ऐसे। जी। हाँ। आपको वहीं रखना है, पैर नहीं उठाना है, ठीक है? हाँ, गहरा सांस लो। हाँ, छोड़ दो, छोड़ दीजिए। इसमें ज़्यादा दिक्कत है? यहाँ से खिंचाव लग जाता है। आप चल के देखो जरा। चलो तो सही पा रही हूँ सर। सही पा रही हूँ। अभी मेरे को बताइए, आ जाइए, इधर आ जाइए। ये बताइए मैडम, अभी आपको जैसे गर्दन में पेन था, गर्दन में पेन इस समय, या हाथ में पेन, अपर बैक में ये वाला पेन, घुटनों में या एडी में पेन, अभी आपको कैसा क्या लग रहा है? अभी काफ़ी आराम से। काफ़ी आराम है? जी जी जी। तो अभी मुझे ये भी बताइए, आप कहाँ से आ रहे हैं ट्रीटमेंट के लिए? ग्रेटर नोएडा से। ग्रेटर नोएडा से आप यहाँ आ रहे हैं, वहाँ से कितना 30-40 किलोमीटर पड़ता होगा लगभग? जी हाँ, 30-40 पड़ता है सर। और आप अपनी फैमिली में से, आपकी फैमिली से, आपके नोन में से कितने लोग आगे ट्रीटमेंट ले चुके हैं अब तक? 3-4 तो ले चुके होंगे। जी हाँ, 2 या 3 आए। हाँ, दो तो तो तीसरे तो आप ही हो गए? नहीं, एक बेटा भी था उनका, जो अच्छा। पुष्पा देवी है, उनका बेटा भी था सर, उसकी नी में दिक्कत थी। अच्छा। उनको वो कह रहा था कि नानी, मतलब वो रिलेशन में मैं नानी लगती हूँ। अच्छा। कि अब मेरे को मतलब रिलीव है, ठीक है। और जो पुष्पा आई हो थी, गए? हाँ। और वो मेरी जेठानी भाभी अच्छा। ये आई थी, 2 वे लेडी आई थी, 3 हो गए सर, तीन। और चौथी में। हस्बैंड भी तो है? हाँ, हस्बैंड 5 में। इन्हीं के फैमिली के 5 से 6 लोग ऐसे हैं जो कि ट्रीटमेंट के लिए आए थे। सब लोग ठीक होके गए थे, जी। सेटिस्फाइड थे सब लोग? जी जी जी, ठीक। तभी मैं आई हूँ सर। तभी आप, थैंक यू।